ग्रुप का मामला हुआ क्या? ये भारत फाइनेंस इफ्यूजन कंपनी लिमिटेड है और ये फाइनेंस कंपनी है। ये इसका यहाँ ऑफिस है और उसके जो कर्मचारी हैं वो बहुत से गांव में जो स्वयंसेवी समूह हैं उन्हें फाइनेंस करते हैं और फिर उनसे जो छोटा अमाउंट है कलेक्ट करके कंपनी के जो ऑफिस है उसमें जमा करते हैं। आज सुबह ये 10:05 से 10 मिनट के बीच की घटना है। ये महादेव पारा में अंदर इन्होंने मीटिंग करके इसमें पैसे लिए। रवि प्रकाश हैं और ये जब जा रहे थे तो 3 लड़कों ने इनका कैश छीनने की कोशिश की और जब इन्होंने दिए तो उनके एक गोली चलाई जो इनके टांग में लगी है। मजरूर ठीक है तो 20,000 रुपये इसमें जो जैसा बताया गया है और एक टैबलेट लग गया है और हमारी टीम लगी हुई। इसमें मैंने 3 टीमें गठित की हैं और बहुत जल्दी से हम वर्कआउट करेंगे।